दोस्तों, दो ऐसे जानवर जो अपनी मौत का कारण स्वयं बनते हैं। नंबर 1, आर्गली। ये जानवर ज्यादातर पहाड़ी इलाकों में पाए जाते हैं। इसकी सींग इतनी मजबूत होती है कि किसी की भी हड्डियां तोड़ सकती है, लेकिन इनकी सींग ही इनकी मौत का कारण बनती हैं। इनकी सींग बड़ी होने के साथ ही इनके गले में घुस जाती हैं और बढ़ती रहती हैं, जो आगे चलकर इनकी मौत का कारण बन जाती हैं। नंबर 2, डियर। दोस्तों, ये जानवर जब खुद के बचाव के लिए आपस में लड़ाई करते हैं तो लड़ाई के दौरान इनके सींग आपस में फंस जाते हैं। जब तक कोई इनके सींग तोड़ता नहीं, तब तक ऐसे ही फंसे रहते हैं और भूख प्यास के चलते इनकी मौत हो जाती है।